हेलो नमस्कार दोस्तों, स्वागत है हमारे नई वीडियो में। एक्चुअली ये वीडियो मैं बना रहा हूँ आप लोगों के कमेंट के अनुसार, क्योंकि आप लोगों ने मुझे बहुत कमेंट किया था मेरे प्रीवियस वीडियो में। तो दोस्तों आज का वीडियो पूरा आप लोगों के कमेंट के ऊपर ही बना रहा हूँ। आप लोगों ने मुझे बहुत सारे कमेंट्स किए मेरे प्रीवियस वीडियो में, और ख़ासतौर से एक कमेंट मुझे आया आसिफ भाई का। उन्होंने बोला कि सेम 12 मॉडल का ही आपने दे रखा है, दोबारा आप अलग दूसरा मॉडल करके बोल रहे हो। तो मेरे दोस्त एक्चुअली ऐसा हुआ कि एलजी ने मुझे सेम मॉडल ही 4 बार चेंज करके दिया। जैसे एक में ख़राबी हुआ तो दूसरा वाला नया पीस दिया, तीसरा वाला नया पीस दिया, चौथा वाला नया पीस दिया, लेकिन सेम 1207 मॉडल ही मुझे दिया गया था। ठीक है, लेकिन 5वीं बार कंज्यूमर कोर्ट में केस करने के बाद एलजी ने मुझे बिल्कुल एकदम नया मॉडल, मतलब दूसरा मॉडल दिया गया। और ये मॉडल का वीडियो मैं अब बना रहा हूँ, और पूरा वॉशिंग साइकिल मैं आप लोगों के सामने दिखाऊंगा किस तरह का वॉशिंग देता है और किस तरह का वाइब्रेशन है, क्या है, सब कुछ A to Z, वॉशिंग टू स्पिनिंग एंड टिल एंड मैं वीडियो बना रहा हूँ। आप लोग आराम से देखिए। और ये मशीन को बहुत ही अच्छा क्वालिटी का वॉशिंग देता है और ना ही किसी तरह का इशू है। बहुत अच्छा मशीन है, और ये मेरा पहला वीडियो है जो इस मशीन के ऊपर मैं बना रहा हूँ। तो चलिए देर न करते हुए फटाफट करते हैं वीडियो स्टार्ट।
টাইমই আছে আমার কথা বলো বহুত লোক আছে ডাক্তার বিশাল রুগিয়া চন্দনার কয়টা রুগিয়া তে একা একা দোকান ছাড়া তার কোনো কম্পাউন্ডার দরকার না তোমার ফলে এত কুড়িয়ে পানা কেন তাই কম এত কুড়িয়ে মিলে কাছে কম্পাউন্ড 2 পয়সা আইন 1 পয়সা বাঁচাতে পারে কম্পাউন্ডার দরকার
কত আছে তাকে কি রুগিয়া একা একা এখানে সব কিছু দেখে আমি দেখতাম আমি তো আমি কোনদিন